क्या तुमने सोचा, जब हम बिजली के तार को छू लें तो हमें करंट लगता है, लेकिन वही तार पर पक्षी आराम से बैठा रहता है, उसे कुछ नहीं होता। आखिर ऐसा क्यों होता है? असल में करंट हमेशा एक जगह से दूसरी जगह जाने का रास्ता ढूंढता है। पक्षी जब तार पर बैठता है तो उसके दोनों पैर उसी एक तार को छू रहे होते हैं, इसलिए करंट के पास बाहर निकलने का रास्ता ही नहीं होता। वो तार में ही बहता रहता है, पक्षी के शरीर से नहीं गुजरता। लेकिन अगर वही पक्षी गलती से एक साथ दोनों तारों को छू ले तो करंट तुरंत उसके शरीर से गुजरेगा और उसे जबरदस्त झटका लग सकता है।